हेलो गाइस, वेलकम बैक टू चैनल। अगर आपको बुखार हो गया, बुखार की वजह से आपके गले में कफ जम गया है और वो निकल नहीं रहा, तो उसके लिए आपको क्या करना है ना, पानी लेना है जितना आप मतलब पी सके। कड़वी तो लगे लेकिन पीना पड़ेगा। तो काली मिर्च आपको कूट के इसमें डालना है, तेज पत्ता डालना है और चाय पत्ती डालना है और चीनी डालना है। इसको अच्छे से उबाल लें जब तक ये लाल ना हो जाए, और फिर बनने के बाद इसे पी लीजिए। कड़वा लगेगा लेकिन आप जब इसे पी जाओगे तो आपका देखना, रात में सोते समय या तो इसको पी के सो जाओ या फिर दोपहर में जब आप सोते हो तो पी के सो जाओ। आपको आराम हुआ मिलेगा। 2-3 बार आपको पियेंगे तो ठीक हो जाएगा।